हिंदी साहित्य की चुनिंदा कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए हिंदी सुप्रतिष्ठित लेखिका सुबोध चतुर्वेदी जी की लिखी हुई कहानी देह धरे के दंड। तो शुरू करें कहानी देह धरे के दंड। बहू, ओ बहू, अरे बहू सुनती हो? जरा जल्दी से आओ ना। कमला की पुकार फिर भी अनसुनी रह गई। मजबूरन फिर से उन्होंने डरते डरते पुकार लगाई। बहू क्या सो रही हो? देखो बाई अभी तक नहीं आई है, तुम ही जरा सहारा दे दो। इस बुढ़िया को खुद तो नींद आती नहीं है, दूसरों को भी क्यों सोने देगी? जब देखो बहू के नाम की माला जपती रहती है। बहू ने झल्लाते हुए चादर फेंक दी। क्या है, धरती खिसक रही है या आसमान टूट कर गिर रहा है? क्यों चिल्ला रही हो? अब सक पकाने की बारी कमला देवी की थी, पर जवाब तो देना ही था। बहू बहुत देर से रोके थी, पर अब रुका नहीं जा रहा। थोड़ा सा हाथ का सहारा दे दो तो तख्त से नीचे उतर जाएंगे। बेकार में बिस्तर खराब हो जाएंगे तो तुम फिर गुस्सा करोगी। कमला देवी दोनों पैरों से लाचार थीं। घुटने के नीचे पैरों में जैसे जान ही नहीं थी। अपने आप उठकर खड़ी नहीं हो सकती थीं, न ही चल फिर पाती थीं। बुढ़ापे से शरीर की लाचारी क्षुब्ध किए रहती थी। भूख प्यास हो तो आदमी रोक ले, पर नित्य क्रियाओं पर तो जोर चलता नहीं था। तख्त से नीचे उतर आने पर तो घिसट घिसट कर सामने बाथरूम में चली जाती। 4 कदम की दूरी उनके लिए 4 कोस की हो जाती थी। इन सब कार्यों में बाई सहायक बनती थी, पर आज न जाने कहाँ रह गई थी। मजबूरन बहू को नींद से जगाना पड़ा था। एक अपराध बोध से जैसे वो भरी हुई थी। बहू के ताने सुनकर आंखें भर आईं। निरुपाय हो सहारे के लिए हाथ बढ़ा दिया। बहू ने गुस्से से झटका देते हुए तख्त से नीचे खड़ा किया। बड़ी मुश्किल से वे अपना संतुलन संभाल पाईं। नीचे जमीन पर बैठते ही घिसट घिसट कर बाथरूम की तरफ बढ़ गईं। जब वे फारिग होकर वापस आईं तब तक बहू भारी पर्दे के पीछे अंतर्ध्यान हो चुकी थी। अपनी विवशता पर दिल भर आया। दोबारा बहू को आवाज़ लगाने की हिम्मत नहीं हुई। फर्श पर बैठी रह गईं। सर्दियों के दिन शाम का वक्त मार्बल का फर्श ठंडा रहा था। सर्दी ऐसी पड़ रही थी मानो इसके बाद कभी पड़ेगी ही नहीं। आंसू बहाते सोचती रहीं कि बहू का क्या कभी बुढ़ापा नहीं आएगा? इतनी संवेदनहीन कोई कैसे हो सकता है? लेकिन तुरंत कान को हाथ लगाते भगवान से क्षमा याचना करने लगीं। भगवान दुश्मन को भी ऐसे दिन न दिखलाए। अपनी खुदगर्जी में वो क्या सोचने लगी? बहू तो अपनी है। अपनी शब्द से याद आया, कहने को सब अपने हैं पर अपना कहने को कोई नहीं। पता नहीं कब किसी के मुंह से ये सुनी थी बात सीने को चीर गई थी। तभी से कथन की गूढ़ता पर विचार करती रही हैं। बाई के स्वर से उनकी तंद्रा टूटी। ये क्या अम्मा जी, सर्दी में ज़मीन पर क्यों बैठी हो? हाल ही में सांस चलने लगेगी। खांसी तो पहले से ही हो रही है। बाई ने सहारा देकर उन्हें तख्त पर चढ़ा दिया। बैठे बैठे कमर अकड़ गई थी। लेटते ही बोली, जरा लिहाफ उड़ा दे तो, ठंड लग रही है। बहुत देर से मन में बादल जो घुमड़ रहे थे बाई की सहानुभूति पाते ही बरसने लगे। लिहाफ के अंदर अश्रुधार बहती रही। थोड़ी देर में मन हल्का हो गया। किससे कहें मन की ये व्यथा कथा? बाई के सामने घर की बात सार्वजनिक नहीं करना चाहती। जहाँ भी जाएगी 2 की 4 लगाकर ही बतलाएगी। मंथन चलता रहा। अपना स्वर्णिम अतीत याद आता रहा। एक जमाना था, उनके भी क्या ठाट बाट थे। 3 नौकर हरदम हाथ बांधे खड़े रहते थे। मुंह से निकली बात तुरंत पूरी होती थी। वक्त कभी एक सा कहाँ रहता है। एक तो बुढ़ापे की मार, पैरों से लाचार, कोई दुख दर्द बांटने वाला नहीं। बाई बर्तन मलकर आ चुकी थी। बोली, उठो अम्मा, पैरों में तेल मल दें, फिर जाएं। अभी 3 घर के काम बाकी हैं। थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा। बच्चा अकेले में डरे हैं। कमला देवी में स्फूर्ति का संचार हुआ। लिहाफ हटाकर बोली, पर तेरे हाथ तो ठंडे होंगे, बर्तन धोकर आ रही है। अरे नहीं, देखो गैस पर सेक कर ला रही हूँ। जितनी देर में तेल गरम करा हाथ भी सेक लिए। फिर अपनी चतुराई पर हंस पड़ी। सहारा पाकर कमला देवी उठकर बैठी। मालिश करते करते बाई दुनिया जहान की बातें करती रही। कुछ सुनाई दी, कुछ नहीं। बातूनी जो ठहरी। मालिश से तत्कालिक आराम मिला।
लगा जैसे पैरों का दर्द बहकर बाहर निकला जा रहा हो। मुंह से आशीष वचन निकलने लगे। बस अम्मा, तुम्हारे आशीर्वाद से घर की रोजी रोटी चलती रहे। बच्चा भी स्कूल में 4 अक्षर पढ़ रहे हैं। फिर धीरे से बोली, बहू जी नहीं दिख रही? शाम के वक्त भी क्या सो रही हैं? लगता है तुम्हें अभी चाय भी नहीं मिली। अरे मिल जाएगी, कौन वक्त निकल गया है। दिन भर काम करके थक कर सो रही है, बस अभी तो गई है आराम करने को। छोटा बच्चा भी कौन चैन लेने दे। भैया के आते फिर जुट जाएगी चौका में। बाई मन ही मन मुस्कुराई। जो दिल में है वो अम्मा जी की जुबान पर कभी नहीं आएगा, चाहे कितना भी उकसा लो। चलो छोड़ो, हमें क्या, वैसे घर घर मिट्टी के चूल्हे हैं, नया कुछ भी नहीं है। अच्छा अम्मा जी मैं चलूँ? पहले ही बहुत अबेर हो गई। हाँ हाँ जा, बच्चे घर पे इंतज़ार कर रहे होंगे। अरे अभी कहाँ, 3 घर का काम बाकी है माँ जी, फिर जाऊँगी। बाई दरवाज़ा उड़का कर चलती बनी। कमला देवी अपने अकेलेपन के साथ रह गईं। कमरे के साथ साथ मन में भी अंधकार घिर आया। जब उनके पति बाल स्वरूप जी जिंदा थे, दोनों बच्चों के साथ कैसा सुखी संसार था। सोने के दिन चांदी की रातें लगती थीं। नौकरी के जो ठाट बाट थे विदा हो गए। पेंशन पर काम चलने लगा। भले ही घर में पैसा अनाप शनाप नहीं था, पर एक संतोष भाव था। कोई भी अभाव नहीं लगता था। जो भी होता सब मिल बांट कर खा लेते थे। वो तो गनीमत थी कि बेटी का विवाह अपने सामने कर गए। एक दिन रात सोए तो सोते ही रह गए। डॉक्टरों ने हार्ट फेल बतला दिया। उनकी दुनिया अंधेरी हो गई। बेटे का सहारा था, उसके कंधे पर सिर रखकर अपने सारे गम भूल गई। बेटा उस समय इंजीनियरिंग के आखिरी वर्ष में था। वक्त सचमुच बहुत बड़ा मरहम है। जो दुख देता है वही सहने की शक्ति भी देता है। बेटी तो पराई थी, कुछ समय के लिए आ पाती थी। ऐसे समय में बेटे ने ही संभाला था। बेटे की नौकरी लगते ही अच्छा घर बार देखकर विवाह किया था। संस्कारित परिवार की बहू लाई थी। पहले तो सब कुछ ठीक चलता रहा, फिर न जाने कहाँ समीकरण गड़बड़ा गया। बहू को उनका बुढ़ापा अखरने लगा। मजबूरी है, पैरों ने पराश्रित कर दिया था। अपनी बेबसी पर आंखें भर आईं। तुरंत ही याद आया, दिया बाती के वक्त आंखों में आंसू? नहीं, बेटे के घर का अपशकुन कैसे कर सकती हैं। आंसू पोंछ लिए, पर विचारधारा पर विराम नहीं लगा सकी। बेटा आज के ज़माने का श्रवण कुमार है। उसकी याद आते ही रोम रोम से आशीष निकलने लगती है। कितना भी थका हारा आए, जब तक 2 घड़ी माँ के पास नहीं बैठ ले चैन नहीं पड़ता है। वे बार बार हाथ मुंह धोकर खाना खाने को कहती रहती हैं, पर उसका एक ही जवाब होता है, तुम्हारे पास बैठकर दिन भर की थकान छूमंतर हो जाती है। कितना ख्याल रखता है। इससे ज़्यादा सुख स्वर्ग में और क्या होता होगा। अपने सामने बैठकर खाना खिलाएगा, दवाई देगा, फिर लिहाफ उड़ाकर लिटा देगा। बिल्कुल बच्चों की तरह साथ संभाल करता है। ये सब देखकर बहू मन ही मन कुढ़ती है, पर वे भी क्या करें। कितना तो कहती हैं, पर वो माने तब ना। पर क्या वे सचमुच चाहती हैं बेटा उनके पास ना आकर सीधा बहू के कमरे में चला जाए? अंतर मन से तुरंत नहीं का स्वर निकला। यदि बेटा भी ऐसा ना करता तो किसके सहारे बुढ़ापे की बोझिल जिंदगी काट पाती। उसके आने की आस में पूरा दिन निकल जाता है। 24 घंटों में कुछ वक्त ही ऐसा होता है जिसके सुख की आस में वे पूरे दिन मिली उपेक्षा, अपमान, तिरस्कार सब भूल जाती हैं। बेटे के सामने भूल कर भी जिक्र नहीं करना चाहती हैं। बेटे की खुशियां वे कैसे छीन सकती हैं। जब तक वो उनके पास रहता है, बहू किसी न किसी बहाने अपना क्रोध जाहिर करती रहती है। 2 छोटे बच्चे हैं, कुछ नहीं तो उन्हीं पर अपना क्रोध निकाल लेती है। बेचारे बिना वजह पिट जाते हैं। घर में कोहराम मच जाता है। बेटे को अंत में उठना ही पड़ता है। कमला देवी ऐसे प्रसंगों से अपने आप को बिल्कुल दूर रखती हैं। जानती हैं उनका कुछ भी बोलना आग में घी डालने का काम करेगा। बच्चों को पिटते देख कलेजा मुंह को आता है। वे निरीह क्या जाने किस अपराध की सजा भुगत रहे हैं। अपने पोतों और बेटे का मुंह देखकर ही कमला देवी जीवित हैं, वरन अब उनके जीने का अर्थ ही क्या है। परमात्मा के दरबार में हमेशा 2 और 2 4 हों, कोई ज़रूरी तो नहीं। जब तक बुलावा नहीं आता, देह धरे का दंड भुगतना ही पड़ेगा। पूरे दिन बहू की दया पर निर्भर रहना होता है। मन को बहुत समझाती हैं, नियति का विधान मानकर अनदेखा करना चाहती हैं, पर क्या करें। वे भी तो इंसान हैं, सुख दुख उन्हें भी तो व्यापता है।
कभी कभी उनका हृदय भी दुख ही जाता है। सुबह बेटे के पास उनके लिए बिल्कुल समय नहीं होता है। जल्दी जल्दी जैसे तैसे नाश्ता निकल कर ऑफिस के लिए भागता है। अब आजकल सरकारी नौकरी तो है नहीं, प्राइवेट नौकरी में बड़ी मारामारी है। एक ही जगह लेने को पहले से 4 तैयार खड़े हैं। अपने को बचाए रखना बहुत बड़ी चुनौती है। वैसे ये सब वो क्या जाने, कभी कभी बेटा ही सब बातें बताता रहता है। बुढ़ापे में मुई भूख भी बहुत लगती है। रसोई से उठती खुशबू जठराग्नि को और भड़का देती है। बहू के रसोई से निकलने पर इंतज़ार उनकी समस्त इंद्रियां करने लगती हैं। बहू अक्सर उन्हें अनदेखा करके अखबार लेकर बैठ जाती है। निराश होकर चुपचाप लेट जाती हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि 10 बजे से पहले नाश्ता मिल जाए। एक बार न जाने कौन सी घड़ी में उन्होंने कह दिया था, बहू ना हो तो बासी पराठा ही दे दो, बहुत भूख लग रही है। तब से उसने उनकी बात को गांठ में बांध लिया है। अक्सर बासी पराठा अचार के साथ रख जाती है। सर्दियों में उन्हें खूब खांसी रहती है, पर वो इन सब से बेखबर रहती है। मजबूरन जैसे तैसे मीड़ माड़ कर निकल लेती हैं, क्योंकि खाली पेट दवा भी तो नहीं ले सकती। नाश्ता निपट जाने के बाद एक उम्मीद पर वक्त काटती हैं कि कम से कम दोपहर में खाने को कुछ तो गर्म मिलेगा। मन को समझाती हैं, हो सकता है गर्म नाश्ता कम बना हो, बच्चे भी तो टिफ़िन ले जाते हैं, उनका क्या है, जो मिल जाए नसीब समझकर स्वीकार कर लो। एक ठंडी सांस निकल जाती है। 2:30 बजे बच्चे स्कूल से आ जाते हैं। कुछ समय बच्चों में बीत जाता है, फिर बच्चे भोजन के लिए तैयार हो पाते हैं। तब तक उनका सब्र का बांध टूटने लगता है, पर कर भी क्या सकती हैं। एक दफ़ा बाई से बिस्किट मंगा लिए थे, सिरहाने ही रखे थे कि चींटियाँ भर गईं। 4 बातें सुननी पड़ गईं, तब से हालात से समझौता करना सीख गई हैं। आजकल के बच्चे भी खाना छोड़कर बाकी सब खाएंगे। कभी मैगी चाहिए, कभी पास्ता मांगेंगे, कभी चाउमीन, न जाने कैसे कैसे नाम है, समझ ही नहीं आते हैं। बहुत प्रतीक्षा के बाद सामने थाली आती है। बहुत कम होता है जब थाली में दाल चावल दिख जाएं। बच्चों के लिए जो बनता है बहू भी वही शौक से खा लेती है। जिस दिन दाल चावल मिल जाएं उनके लिए उत्सव का दिन होता है। दाढ़ें हैं नहीं, रोटी चबाना मुश्किल होता है। पता नहीं भोजन की प्रतीक्षा में क्या क्या सोच रही थी कि बहू की आवाज़ से चिंतन पर रोक लगी। वो थाली लिए खड़ी थी, बड़ी उम्मीद से थाली हाथ में पकड़ी। वही सूखी सी रोटी, सूखी सब्जी, आधी कटोरी दूध या मट्ठा था। पहले जब चल फिर लेती थी, बरामदे में जाकर बैठ जाती थी। 4 लोग निकलते राम राम हो जाती, मन लग जाता था। घर में तो अब कोई आता नहीं, खासकर उनके पास। बच्चे भी पास नहीं फटकते। कभी आना भी चाहें तो उन्हें डांट कर बाहर खेलने भगा दिया जाता है। बहुत ऊब जाती हैं तो बहू से डरते डरते टीवी खोलने को कह देती हैं। मन हुआ तो खोल देती है, नहीं तो अनसुना करके आगे बढ़ जाती है। हे राम जी, अपने पास अब क्यों नहीं बुला लेते? पर मनचीता होने लगे ऐसी वे भाग्यवान नहीं हैं। एक निश्वास लेते हुए सोचती हैं, जाही विधि राखे राम ताही विधि रही है। अचानक फ़ोन की घंटी उस दिन बजी थी। बहू ने लपक कर फ़ोन उठाया। बात करते करते रोने लगी। वे भी हतप्रभ रह गईं। बहू को आवाज़ लगाती रहीं, बहू कुछ तो बतलाओ, आखिर हुआ क्या है। आशंका से उनका दिल भी घबराने लगा था। बेटे के आने में अभी बहुत देर थी। कुछ देर बाद बहू पास आई, रोते रोते बोली, अम्मा हमारी माताजी। अरे क्या हुआ माताजी को, बतलाती क्यों नहीं? अम्मा कल रात उन्हें लकवा लग गया है, अब मैं क्या करूं? बेटी ऑफिस में फ़ोन करके बतला, तो भोपाल तो जाना ही होगा। ऐसे वक्त में तुम पास रहोगी तो उन्हें भी कितनी तसल्ली रहेगी। पर अम्मा यहाँ तुम्हारे पास कौन रहेगा? उसकी चिंता तुम मत करो, अपनी तैयारी करो। सुनंदा को फ़ोन कर दो, 2-4 दिन हमारे पास रुक जाएगी। उसके घर में जिठानी है, बच्चों को संभाल लेंगी। आड़े वक्त में काम ना आए तो रिश्ते किस काम के। बहू की चिंता कुछ कम हुई थी, फ़ोन करने में जुट गई। बेटी पास ही रहती थी। शाम होते होते आ गई। बच्चों को भी छोड़कर जाना था, स्कूल चल रहे थे। रात की ट्रेन में रिजर्वेशन मिल गया था। बेटा बहू रात को चले गए। वे मन ही मन भगवान से प्रार्थना करती रहीं, प्रभु समदिन को ठीक कर देना। अपाहिज होकर जीवन जीने की पीड़ा से वे अच्छी तरह परिचित थीं। दोनों को लौटने में 4-5 दिन लग गए थे। अभी मरीज की हालत में कुछ सुधार नहीं आया था। डॉक्टर आश्वासन तो दे रहे थे, पर धीमी गति से ही कुछ स्थिति सुधरेगी। बहू अपनी आंखों से देख आई थी, यही तसल्ली बहुत बड़ी थी। सुनंदा विदा हो गई थी, पर वे एक बहुत बड़ा परिवर्तन बहू में लक्ष्य कर रही थी।
अब वो उनका बहुत ध्यान रखने लगी थी। समय पर खाना, नाश्ता, चाय आदि मिलने लगी थी। बच्चों को भी पास आने से नहीं रोकती थी। छोटा नाती जब उनके हाथ की झुर्रियों पर अपने हाथ फिराकर पूछता, दादी आपके हाथ ऐसे क्यों हैं, मेरे तो नहीं हैं, तब वे कसकर सीने से लगा लेती उसे। आँखों से खुशी के आंसू बहने लगते। मन ही मन परमात्मा को धन्यवाद देती। इससे ज़्यादा खुशी अब उन्हें नहीं चाहिए। अभी आप सुन रहे थे सुबोध चतुर्वेदी जी की लिखी हुई कहानी देह धरे के दंड। आशा है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।